Good morning, Jai Swaminarayan. Today we learn about introduction to multimedia. First of all, what is the multimedia? Multimedia means the term multimedia has been coined from two terms, multiple and media. Means multiple media जो word है वो two word के हिसाब से भी कंबाइन हुआ है, मल्टीपल एज वेल एज मीडिया. हेंस मल्टीमीडिया मींस यूजर्स ऑफ मल्टीमीडिया टू कम्युनिकेट. इन अदर वर्ड्स, मल्टीमीडिया इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ डिफरेंट मीडिया एलिमेंट्स लाइक टेक्स्ट, ऑडियो, ग्राफिक्स, वीडियो एंड एनिमेशन. जो सभी डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंपोनेंट्स गिवन इन द मल्टीमीडिया टू कम्युनिकेट विद द यूज ऑफ टेक्स्ट, ऑडियो, graphics, video and animation. The combination of all the media elements make the communication more structured and understandable to the user. उसके हिसाब से हमें जो भी information और जो text share करनी, जो things share करनी है वो हम easily कर सकते हैं. Multimedia is now a days used in very in every field like education, theater, advertising, fashion, gaming, to name a few. Multimedia का use कहाँ पर होता है? ज़्यादातर education में. जो हम CD देख रहे हैं वो multimedia के through होता है. Theater में जब भी animated movie होती है वो theater में होती है. Advertising में होता है, fashion और gaming. Gaming में जो instruction दी जाती है वो सभी multimedia के द्वारा दी जाती है. Computers play a vital role in the development of these media elements. A computer capable of handling text, graphics, audio, video and animation is sometimes called multimedia computer. Multimedia जो है उनमें कंप्यूटर द्वारा ग्राफिक्स, टेक्स्ट, ऑडियो, वीडियो और एनिमेशन सभी हैंडल होते हैं और ऐसे कंप्यूटर को मल्टीमीडिया कंप्यूटर कहा जाता है. There are the different types of element in the multimedia like first one text, second audio, third graphics, fourth animation and fifth one video. First text. Including text in a multimedia is the basic step towards the development of multimedia presentation. Text is used to communicate information to the user. Proper use of text and words in multimedia presentation will help to communicate the idea and the message to the user. हम जब मल्टीमीडिया क्रिएट कर रहे हैं, कोई सॉफ्टवेयर द्वारा क्रिएट कर रहे हैं एनिमेशन, तो उनमें जो हमें दिखाना है, हमारा आइडिया है और हमारा जो मैसेज है वो टेक्स्ट के हिसाब से. सपोज एक कोई पिक्चर है उसका डिस्क्रिप्शन हमें देना है तो उसके लिए हमें टेक्स्ट की जरूरत होगी. तो हमारा आइडिया और जो मैसेज है वो डायरेक्टली हम मल्टीमीडिया के कॉम्पोनेंट टेक्स्ट द्वारा डिस्प्ले कर सकते हैं. टेक्स्ट कैन बी ऑफ एनी टाइप, अ वर्ड, अ सिंगल लाइन और अ पैराग्राफ. टेक्स्ट कोई भी तरह से हो सकता है, कोई वर्ड हो सकता है, कोई सिंगल लाइन हो सकती है और पूरा पैराग्राफ हो सकता है. The textual data for multimedia can be developed using any text editor. However, to give special effect, we need graphics software. Textual data जो multimedia में होता है उसके लिए हमें कोई editor, text editor चाहिए. उसके हिसाब से हम different types of graphical software के हिसाब से हम special effect दे सकते हैं. We can even use word processing software like OpenOffice Writer or MS Word to create textual data. यहाँ दो प्रकार के सॉफ्टवेयर दिए गए हैं, OpenOffice Writer जो OpenOffice में होता है और MS Office में MS Word. उसके उपयोग के द्वारा हम textual data को different types of effect दे सकते हैं. The text can have different type, size, color and style to suit the professional requirement of the multimedia software. हम suppose word में कोई paragraph, कोई sentence write करते हो तो उसके हिसाब से हमें कौन से font में चाहिए, कौन से size में चाहिए, कौन से color में चाहिए, कौन से style में चाहिए, ऐसे ज्यादातर इफेक्ट दे सकते हैं और ओपन ऑफिस और एमएस वर्ड में.
A typeface of character or characters or letters which have similar look. Some example: Times, Arial, Courier and others. जो टाइपफेस है वो क्या होता है, जो फॉन्ट होते हैं उसके हिसाब से हमें टाइपफेस होते हैं। लाइक टाइम्स न्यू रोमन है वो हमारा वन टाइपफेस होगा, एरियल है, कुरियर है, कैलिब्री है, कैम्ब्रिया है, ऐसे डिफरेंट टाइप्स ऑफ टाइपफेस होते हैं जिसे हम फॉन्ट स्टाइल कहते हैं। टाइपफेस हैव डिफरेंट स्टाइल एंड साइज नोन एज अ फॉन्ट। टाइपफेस हैव डिफरेंट स्टाइल एंड साइज नोन एज अ फॉन्ट। फॉन्ट के हिसाब से क्या होगा, फॉन्ट किसे कहते हैं हम, जो टाइपफेस की स्टाइल है और उसका उसकी साइज दोनों जब मिक्स होता है तब फॉन्ट बनता है। और डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्टाइल्स अवेलेबल लाइक इटैलिक, बोल्ड, अंडरलाइन एंड अदर्स। अगर हमें कोई भी टेक्स्ट हो, पैराग्राफ हो और कोई वर्ड हो उसको हमें डिफरेंट स्टाइल में डिस्प्ले करना है तो उसके हिसाब से हमें क्या क्या यूज करते हैं, इटैलिक, बोल्ड एंड अंडरलाइन। साइज इज द डिस्टेंस बिटवीन टॉप ऑफ द लेटर्स टू द बॉटम ऑफ पॉइंट्स। इट इज एक्सप्रेस्ड इन पॉइंट्स, एग्जाम्पल 12 पॉइंट्स, 20 पॉइंट्स एंड सो ऑन। फॉर एग्जाम्पल वी हैव अ फॉन्ट ऑफ टाइम्स न्यू रोमन 14 पॉइंट, देन टाइम्स न्यू रोमन इज स्टाइल एंड 40 पॉइंट इज अ साइज। यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया गया है टाइपफेस का, टाइम्स न्यू रोमन और 14 पॉइंट। तो टाइम्स न्यू रोमन क्या है, उसका स्टाइल है, वो फॉन्ट है, और 14 पॉइंट्स है वो पॉइंट की टेक्स्ट की, टाइम्स न्यू रोमन की फॉन्ट की साइज है, जिसके हिसाब से हम पैराग्राफ राइट कर सकते हैं, कोई सिंगल वर्ड लिख सकते हैं और कोई सिंगल वर्ड पैराग्राफ भी राइट कर सकते हैं। टाइपफेस इज कैटेगराइज इनटू टू वेज। फर्स्ट वन इज सेरिफ एंड सेकंड वन इज सेंस सेरिफ। सेरिफ इज अ लिटिल डेकोरेशन एट द एंड ऑफ द कैरेक्टर। सेरिफ क्या है, जो फॉन्ट दिए गए उसके हिसाब उनको एट द एंड डेकोरेट किया जाता है। सपोज उसके डिफरेंट टाइप्स ऑफ एग्जांपल है, टाइम्स न्यू रोमन है, सेंचुरी है, बुकमार्क आर सम एग्जांपल ऑफ सेंस सेरिफ। जो टाइम्स न्यू रोमन सेंचुरी और बुकमार्क से उसको डेकोरेट किया गया है उसके हिसाब से वो सेरिफ फॉन्ट कहा जाता है। सेरिफ फॉन्ट आर इजी टू रीड और ऑन अ प्रिंटेड पेज एज दे गाइड द आई अलोंग द लाइन ऑफ टेक्स्ट। सो दे आर यूजुअली यूज्ड व्हेन देयर आर when there is a lot of text to be read। अगर ज्यादातर हमें कोई टेक्स्ट रीड करना हो तो तब हम सेरिफ फॉन्ट यूज करते हैं। On the other hand, as the name suggests, sans serif, sans in French means without, or without decorated। Sans serif जो font है वो without decorated होते हैं, वो simple होते हैं। Like कौन से font ऐसे हैं वो sans serif में, Arial, Vardana and Calibri are some example of sans serif। They are usually used for हेडलाइंस एंड टाइटल्स। सेंस सेरिफ फॉन्ट है उसका उपयोग हमें हेडलाइंस और टाइटल देने में करना चाहिए। बट ऑन कंप्यूटर स्क्रीन ड्यू टू लो रिजोल्यूशन सेरिफ फॉन्ट्स आर डिफिकल्ट टू रीड देन द सेंस सेरिफ। कंप्यूटर की स्क्रीन के लो रिजोल्यूशन के हिसाब से सेरिफ फॉन्ट है वो रीड करने में डिफिकल्ट है इन द कंपेयर ऑफ सेंस सेरिफ फॉन्ट्स।